हे गाइस, दिस इज कुणाल कपूर और आज मैं आपको सिखाऊंगा 5 क्विक डिप्स। सबसे पहले मैंगो डिप। मैंगो डिप बनाने के लिए हमें चाहिए फ्रेश राइप मैंगोज। इसके अंदर खटास के लिए मैं डाल रहा हूं थोड़े से रॉ मैंगो, सम गुड अमाउंट ऑफ बेसिल लीव्स, अ लिटिल बिट ऑफ जिंजर, जस्ट अ लिटिल। हीट के लिए लाल मिर्च, teeny weeny piece of garlic. For the extra kick, a little bit of lemon juice, a dash of honey, some salt. Now, we'll just close it and blend the life out of it. That's it. Our dip is ready. Look at that. Yummy mango dip. Done. Next, tomato dip. Tomato dip बनाने के लिए हमें चाहिए diced tomatoes. उसमें हम डालेंगे chopped onions. इसमें जाएगी चीनी, नमक, थोड़ी सी ग्रीन चिली, जस्ट अ लिटिल, चॉप्ड कोरिएंडर, एक्स्ट्रा हीट के लिए चिली सॉस, गुड डैश। इसमें हम डालेंगे टोमेटो केचप जस्ट टू गिव इट अ लिटिल सॉसी टेक्सचर एंड ऑफ कोर्स लेमन। गिव इट अ नाइस स्टर। 4 से 5 मिनट के अंदर अनियन और टोमेटोज अपना पानी छोड़ेंगे। दिस विल बिकम लॉट मोर सॉसियर देन व्हाट इट इज नाउ। नॉनदलेस, वी प्लेट इट नाउ। टोमेटो डिप डन। नेक्स्ट डिप बीटरूट। इसके लिए हमें चाहिए बॉइल्ड बीटरूट। इसमें हम डालेंगे सौंफ, इसमें जाएगा बंधा हुआ दही, 1 टाइनी पीस ऑफ गार्लिक, लिटिल बिट ऑफ पेपर, थोड़ा सा सॉल्ट, अ गुड स्क्वीज ऑफ लाइम, कवर इट एंड ग्राइंड। Look at the nice bright red color. Pour it in. Beetroot dip done. Next, garlic dip. Garlic dip बनाने के लिए हमें चाहिए peeled garlic, couple of them, some salt, lemon juice, and very important, ice cubes. और इसे अब हम ग्राइंड करेंगे और जैसे ये ग्राइंड होना शुरू होगा हम धीरे धीरे इसके अंदर ऑयल डालेंगे। And it is done. Garlic dip done. Next dip, pineapple. Pineapple dip बनाने के लिए हमारे पास है ये रफली चॉप्ड पाइनएप्पल। इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच बंधा हुआ दही। इसमें जाएगी शुगर, सॉल्ट, ब्लैक सॉल्ट। ब्लैक सॉल्ट इज ऑप्शनल। फॉर द हीट, ग्रीन चिली, गुड अमाउंट ऑफ लेमन। इसमें जाएगा थिक कोकोनट मिल्क और इसे अब हम ग्राइंड करेंगे। That's it. इसे निकालेंगे and we'll pour it in. और हमारा पीना कोलाडा डिप done. And that's it. Our 5 quick dips done.